ये सब पूरा मैच खराब कर देगा ना खिला भैया। तो मजा आएगा क्रिकेट में यार। एक चांद खाली एक चांद। ना अरे खांसी ठीक हो गई यार। अरे ठीक हो गई भाई, यकीन मान। सच में यकीन मान, ठीक हो गई भाई। उस दिन गए थे डॉक्टर के पास तो ऐसी दवा दी है झन्नाटेदार, बिल्कुल दवाई अंदर खांसी बाहर। अगर खांसी आई हाँ तो तुमका हम बॉल छीन लेवा तुमसे, ये समझ लियो। भैया यकीन मानो बिल्कुल परफेक्ट हूँ। चलो ठीक है, चलो मैं मजा आएगा ना भिड़ो। मैच बर्बाद कर दो। गलती हुई नहीं। अब तुम बॉलिंग ना करके उधर नीचे उधर नीचे उधर। भैया हुआ ला बल्ला ला एक आज हम खत्म। बाय बाय टाटा गुड बाय गया।